अस्सलाम वालेकुम गाइस, मैं मोहम्मद हसन और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल एज क्रिएटिव माइंड्स। तो गाइस आज की वीडियो एक कुछ स्पेशल वीडियो है, क्योंकि आज की वीडियो में हम कुछ अनबॉक्सिंग करेंगे जो कि इस चैनल पे पहली बार हम करेंगे। तो गाइस ये एक मिनी कीबोर्ड है जो कि मैंने दराज से ऑनलाइन ऑर्डर करवाया है और ये मुझे रिसीव हो चुका है। तो गाइस इसकी हम रिव्यू नहीं करेंगे लेकिन अनबॉक्सिंग करेंगे। तो गाइस ये एक डिस्क्लेमर है कि ये मैं वीडियो सिर्फ इसलिए नहीं बना रहा कि आपको दिखाना है, बल्कि आपको ये पता चल जाए कि यार किस तरीके से ऑनलाइन चीज़ें आती हैं। और आने वाली वीडियो में मैं आपको ज़रूर बताऊंगा कि हम किस तरीके से ऑनलाइन दराज से या फिर किसी भी स्टोर से, अमेज़न से या फिर किसी भी स्टोर से हम किस तरीके से ऑनलाइन चीज़ें खरीद सकते हैं। यानी कि हमें ऑनलाइन चीज़ खरीदने के लिए किस सेलर के पास जाना चाहिए, कौन सी रेटिंग होनी चाहिए, किस तरीके से जो सेलर रिस्पांस होना चाहिए, चैट रिस्पांस कौन सा होना चाहिए, या फिर वगैरह वगैरह आपकी रिव्यूज़ के ऊपर डिपेंड करता है। वो मुकम्मल वीडियो लाएंगे। तो गाइस जल्दी से हम इस वीडियो को स्टार्ट कर लेते हैं। जी तो गाइस जल्दी से मैं इस डिब्बे को खोल लेता हूं, लेकिन पहले आपको ये बता दूं कि इसके ऊपर कुछ इंफॉर्मेशन लिखी हुई है। आप यहां पर देख सकते हैं अहमद हसन जो कि मेरा नाम है, और उसके बाद एड्रेस और उसके बाद सेलर का एड्रेस, ट्रैकिंग नंबर और इसका वेट लिखा हुआ है। तो गाइस एक इम्पोर्टेंट बात बताता चलूँ, यहाँ पर इसका वेट जो है वो 0.144 kg लिखा हुआ है, जो कि बहुत कम है। मैं इसका वेट इतना एक्सपेक्ट नहीं कर रहा था, लेकिन कोई बात नहीं दोस्तों, हम अक्सर देसी लोग हैं तो हम वजनी चीज़ को अच्छा समझते हैं, और जो कि थोड़ा नरम होता है वजन में हम उसको चीज़ को अच्छा नहीं समझते। तो गाइस मैं इसको जल्दी से खोल लेता हूँ। जी तो गाइस ये कुछ इस तरीके से डिब्बा खुल रहा है। गाइस आपको स्क्रीन पर नज़र आ रहा होगा। तो गाइस ये रहा हमारा मिनी कीबोर्ड। यहाँ पर लिखा हुआ है बैकलाइट वर्ल्ड मोस्ट मिनी वायरलेस, कुछ इस तरीके का लिखा हुआ है। उसके बाद ये कीबोर्ड की पिक लगी हुई है और उसके बाद यहाँ पर कुछ लिखा हुआ है। तो गाइस ये थोड़ा डिटेल्ड है। तो गाइस हम अब इसको ओपन कर लेते हैं। तो गाइस यहाँ पर हमारे पास एक शायद ये चार्जिंग केबल है हमारे पास। उसके बाद हम इसको यहाँ पर रख देते हैं। तो उसके बाद हम इसको निकाल लेते हैं। उप्स, वेरी नाइस, काफ़ी हैंडी लग रहा है दोस्तों। तो यहाँ पर इसका एक मैनुअल मिलेगा जिसकी मदद से हम इसको यूज़ कर सकते हैं। तो गाइस इसको पढ़ना बहुत ज़रूरी है, इसको हम बाद में पढ़ेंगे। तो गाइस ये रहा कीबोर्ड और काफ़ी एक लग रहा है कि यार हैंडी होगा। तो गाइस इसको मैंने ऑन कर दिया है और उसके बाद यहाँ पर मैंने FN और F2 दबाया है, जिससे क्या हुआ है कि इसकी लाइटनिंग वगैरह आ गई है। और दोस्तों क्योंकि ये RGB है तो मैंने दूसरी बार जब FN और F2 प्रेस किया है तो इसकी लाइट ब्लू हो गई है। तो अब मैं इसको एक बार फिर प्रेस कर लेता हूँ और यहाँ पर आप देख सकते हैं ये लाइट ग्रीन में चेंज हो चुकी है। तो इसका क्या मतलब है कि ये RGB है, रेड, ब्लू एंड ग्रीन। तो गाइस ये काफ़ी हैंडी लगा मुझे तो, क्योंकि काफ़ी ये वेट में लूज़ है, काफ़ी इतना वजनी नहीं है। तो हम इसके बैक साइड में देख लेते हैं क्या है। तो गाइस हम इसको खोल लेते हैं अभी, और ये खुल गया। तो गाइस आप यहाँ पर देख सकते हैं इसमें एक अदद बैटरी है, यहाँ पर आपको दिख जाएगी, जो कि लगी हुई है और काफ़ी हेल्दी बैटरी है। मैंने सुना है कि इसका जो है वो बैटरी हेल्थ काफ़ी बढ़िया होती है, तो मैं इसका रिव्यू भी आपको दूंगा। तो गाइस ये रही वो एक USB टाइप है, ये कुछ OTG वगैरह, मतलब OTG की तरह पिक है, इसकी शेप है, लेकिन है कुछ और चीज़। तो गाइस हम इसको वापस से लगा देते हैं। तो गाइस ये लग चुका है और उसके बाद ये हमारे पास निकल आई है। तो गाइस टू बी ऑनेस्ट ये काफ़ी हैंडी मुझे लग रहा है, क्योंकि ये वेट में इतना ज़्यादा नहीं है और काफ़ी हैंडी लग रहा है। तो गाइस इस कीबोर्ड को हम लैपटॉप पे यूज़ करते हैं ये लगा कर, और देखते हैं कि ये वर्किंग करता है या नहीं। तो दोस्तों ये शेप की हद तक काफ़ी सूटेबल रहा है। जब तक हम जिसे वायरलेस कहते हैं वो बिल्कुल इसी शेप में चीज़ होनी चाहिए, एज मच एज
लाइक शॉर्ट होनी चाहिए बॉडी के लिहाज से। तो गाइस हमारे पास लैपटॉप मौजूद है, हम यहाँ पर लैपटॉप को भी यहाँ रख लेते हैं और ओपन करते हैं। जी तो गाइस हम अपने लैपटॉप के पास आ चुके हैं। तो ये हमारे पास एक OTG वगैरह है, तो हम इसको लगा लेते हैं। हम अब इसको वर्किंग करके देखते हैं। तो गाइस आप देख रहे हैं काफ़ी अच्छे तरीके से ये वर्क हो रहा है, बल्कि बहुत ही अच्छे तरीके से ये वर्क कर रहा है। गाइस बहुत ही अच्छा वर्क कर रहा है। तो गाइस अब हम क्या करते हैं, यहाँ पर हम कुछ टाइपिंग वगैरह चेक कर लेते हैं कि इसकी टाइपिंग, कीबोर्ड की टाइपिंग किस तरीके से काम करती है। तो दोस्तों यहाँ पर कुछ शॉर्टकट्स भी हैं। यहाँ पर एक सर्च का ऑप्शन है, आप डायरेक्टली यहाँ से ये सर्च का बटन दबाएंगे तो यहाँ पर सर्च का बटन आ जाएगा। उसके बाद यहाँ पर होम टैब का दबाएंगे तो आपका जो डिफ़ॉल्ट ब्राउज़र है वो ओपन हो जाएगा। और उसके बाद यहाँ पर ऑप्शन है ई का, तो शायद ई से कुछ इंटरनेट एक्सप्लोरर है, लेकिन वो मेरे पास है नहीं। तो गाइस यहाँ पर मैं एक न्यू वर्ड डॉक्यूमेंट ले लेता हूँ और उसके बाद यहाँ पर हमारे पास आ चुका है। उसके बाद मैं इसको ओपन कर लेता हूँ। तो गाइस आप इसकी लाइटनिंग चेंज भी कर सकते हैं। बहुत ही अब तक मुझे बहुत अच्छा लगा ये, क्योंकि यहाँ पर बटन शायद आपको स्क्रीन पर छोटे नज़र आ रहे हैं, लेकिन काफ़ी हैंडी हैं, क्योंकि हम वायरलेस चीज़ें इसी तरीके से यूज़ कर पाते हैं। वो अगर बड़ी हों तो हमारे पास यहाँ पर बड़ा कीबोर्ड भी पड़ा है, लेकिन वायरलेस चीज़ें ऐसी ही होती हैं, वो इस तरीके से बिल्कुल जितनी शॉर्ट हों उस तरीके से अच्छी लगती हैं। तो गाइस यहाँ पर ये हमारे पास वर्ड पैड डॉक्यूमेंट ओपन हो चुका है उसके। तो गाइस अब हम ट्राई करेंगे टाइपिंग। तो गाइस मैं अपना नेम लिखता हूँ। तो गाइस अभी एक हाथ क्योंकि मैंने अपने मोबाइल को पकड़ा हुआ है, इसीलिए उस तरीके से टाइप नहीं कर पा रहा, लेकिन दोस्तों काफ़ी अच्छे तरीके से टाइप हो रहा है और बहुत ही अच्छा वर्क कर रहा है। आप यहाँ पर देख सकते हैं, कोई भी बटन प्रेस करेंगे। और उसके बाद यहाँ पर मैं आपको एक और चीज़ दिखाता हूँ। तो गाइस हम इसके तमाम बटन जो है वो टेस्ट कर लेते हैं। यहाँ पर हम होम में आएंगे और क्रोम ओपन हो जाएगा। उसके बाद यहाँ पर हम लिखेंगे कीबोर्ड टेस्ट। जी तो गाइस ये कनेक्ट हो चुका है, हमारा जो नेट है वो कनेक्ट हो चुका है। तो अभी ये पेज रिफ्रेश हो जाता है। तो गाइस अब हम इसको यहाँ पर कीबोर्ड टेस्टर में लेके चलते हैं। तो गाइस यहाँ पर कीबोर्ड टेस्टर आ चुका है। तो यहाँ पर मैं इस कीबोर्ड को यहाँ रख देता हूँ और उसके बाद यहाँ पर आप जैसे जैसे प्रेस करेंगे बटन, आप देख सकते हैं यहाँ पर मैं एस्केप का बटन प्रेस किया और वहाँ से एक इस तरीके का लाइक चेक इन हो चुका है एस्केप का बटन। तो उसके बाद यहाँ पर हम ये सारे बटन चेक कर लेंगे, F1 F2। तो गाइस आप देख सकते हैं यहाँ पर सारे ही बटन ऑलमोस्ट काम कर रहे हैं और बहुत अच्छे तरीके से फास्ट में काम कर रहे हैं। तो गाइस ओवरऑल ये कीबोर्ड काफ़ी मुझे परफेक्ट नज़र आया है, शेप में भी बहुत अच्छा है और इसने वर्क भी बहुत अच्छा किया है। अब रह गई है एक प्रॉपर रिव्यू वाली वीडियो, तो वो मैं बहुत जल्द ही लाऊंगा इसको रिव्यू करने के लिए। बहुत ही उम्दा शेप में ये एक छोटा सा वायरलेस मिनी कीबोर्ड है, इसकी शेप भी बहुत अच्छी है और ये वर्किंग भी बहुत ही अच्छे तरीके से कर रहा है। जी तो दोस्तों आज का वीडियो इतना ही था, इसका छोटा सा रिव्यू, एक छोटी सी वीडियो थी अनबॉक्सिंग की। तो गाइस आई होप सो ये वीडियो आपको ज़रूर पसंद आई होगी। अगर आपको वीडियो पसंद आई हो तो हमें एक लाइक ज़रूर दीजिए और अगर आपने हमारे चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो हमारे चैनल ए क्रिएटिव माइंड्स को ज़रूर सब्सक्राइब कर लें। सो गाइस आई होप यू लाइक द वीडियो एंड थैंक्स फॉर वॉचिंग एंड अल्लाह हाफिज़।